هاي بوت كارو ولا زو بوت كارو ما يا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حجي عبد الحسين سرپنج حقنيس مي ngai di ka tsam si kheren na di ka kheren na bucha bu tsam si yong set na ngi tu si di election ni mp election pe on nok ya kheren na gao ya la kheren na numenda yot na chunai cho se rang haq de ra da yu zir di rin chan word po do atong zere sa ga hidayat basin chia zer bana ngati de da sang kheren na ekswe sa di on nok ya kheren na ngata ngat tarqiyati tsam se kheren na ngati tarqi cho la ga su las ba pe saliyat yot na dem ya kheren na word tong zere nga sa ga hidayat basin baki do na amun na shanti ja se ar demo sen monang de ka hangama ma cha chu pa ya kheren na ra yu word po demo ne yambu sal chik zere chongma hidayat tong sen nono ya da san sa koma ne pas kelas ne mbo ye ja chiri ka ma ne yang bilkul ra ga in manda un jala chi nei ba se pali me ne yang bilkul cha et pi khait na cha chi nei ba sin da nga cha tang sin ja bilkul che pe jere na cha shanti ne yang bo bilkul lo demo sen mo ne yang bo nga cha che pe jere na pura pali me ne kho thas ga te bing mi bu se pi se in le hazad yu nga cha gang ma itifaq son se bilkul shanti ne yang bo ot po sal cha jin ja bilkul acha taksam man bilkul man yang dius yang mi ve inga cha na me chi man me ju bilkul man ko sida pa chain ya din chak pang ta sus bas sus ma bas ta ja ben song sin ma ta nam za ar sabut ten song sin le haza di candidate pe jes pe chain bilkul man chu ne ge ne bilkul fine ya jes pe chain na dak met kan pi sin le haza nga cha u me zot ju song se e ang song se nga cha jes pe chain na din chak bong zer bi nga cha u me zot ju Yo mana yang zed merzed pangaca kursi thoba na go amasa ardemo ne embolhet base duk se ngaca his peche na sar gusuk ya his peche na jang bilkul mana ngati his peche na pasmanda la kadun yang lam yi ya his peche jing ya his peche na du sar du sar du sar ngaca sar usin ya bilkul mana yang ko yang song se nerzed merzed pangaca daksan sak pangaca his peche na ngati kemati wodun ko tang mana du ne tsos pokon isan tang ma uche in bakhrije kuria bismillahir rahmanir rahim सबसे पहले मैं आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप यहाँ पे आए कुछ जानने के लिए हमसे भी क्योंकि बहुत ज़रूरी है मीडिया में आना चाहिए सबसे पहले तो ये बात है कि पूरा करगिल कौम जो है इस बार जो है इतिहाद होकर जो है एक नया चेहरा चाहता था
पुराने तो बहुत हैं, हमारे पास दिग्गज लीडर हैं, हर एक पार्टी में हैं, लेकिन लोग खासकर जवान बच्चे बूढ़े जो भी हों, लड़के लड़कियां, आज एक नया चेहरा चाहता था। तो उसी को मद्देनज़र रखते हुए आज हमारे करगिल पूरे लद्दाख से जो है एक नया चेहरा आया। जो तीन कैंडिडेट हैं वो तो पुराने हैं, लेकिन लोग चाहता था कि नया चेहरा आए, एजुकेटेड आए, बेदाग आए, तो वही कैंडिडेट आज हमारे सामने हैं। तो हम तो पूरा हक नहीं सीखा, पूरे करगिल जो है उसी का सपोर्ट करेंगे, जो वेल एजुकेटेड हो, सबसे अगर एजुकेटेड के लिहाज से और बेदा हो और नया चेहरा हो, उसी को मद्देनज़र रखते हुए यहाँ पर भी ये हकनीस का जो है सबसे बड़ा पोलिंग स्टेशन है, जो मैं खुद भी यहाँ पे वोट डालता हूँ, तो ये सबसे बड़ा पोलिंग स्टेशन है। हमें उम्मीद है कि लोग जो है एक नए चेहरे को, एक नया चेहरे को जो है मौका देंगे, क्योंकि हमने दूसरों को बहुत मौका दिया है, पुरानों को काम किया नहीं किया ये लोगों को पता है, लेकिन ये नया चेहरा जो है ये पाँच साल क्या करता है क्या नहीं करता है हम उसका रिजल्ट देखेंगे। अगर रिजल्ट ठीक नहीं आया तो हम पब्लिक के पास है, उसको गिराएंगे, दूसरा लाएंगे। तो नया चेहरा बहुत ज़रूरी है। आपने बोला पासवानगी, पिछले चार पाँच साल में जो हमारे कॉन्स्टिट्यूंसी में काम बना, रिकॉर्ड तोड़ काम बना, ये मैं उत्सुक के साथ कह सकता हूँ, चाहे अग्निज हो, चिकतान हो, कुक्षुदर्ग हो। हमारे डिस्ट्रिक्ट प्लान का जो है आपको मालूम होगा 70 करोड़ है एनुअल, मेरे कॉन्स्टिट्यूंसी में जो है 70 करोड़ का काम चल रहा है। अभी मैं आपको गिना के दूंगा, चाहे वो प्लान में हो, BADP में हो, PMJSY में हो, CRF में हो, लैंग्विशिंग में हो, 70 करोड़ मैं आपको दिखा दूंगा जो डिस्ट्रिक्ट प्लान के बराबर है। अब हमें यहाँ अब लोग देखा होगा यहाँ पे रोड है मिसल PMJSY का, कुक्षो में आप देखिए, लैंग्विशिंग में, चिकतान में रोड है मिसल के तौर, अच्छा चिकतान में कॉन्फ्रेंस हॉल बना रहे हैं। अब बिल्कुल 3-4 साल में जो नक्शा बदल गया, इसीलिए लोग बदलाव चाहता है, खासकर बदलाव चाहता है चिकतान के लोग, इस बार भी बदलाव चाहता है। बहुत आजमाया हम लोगों ने, वोट दे दे के हमारी खासकर हमीस के लोग वोट दे दे के थक गए हैं एक आदमी को, एक पार्टी को। अब हम इस बार बदलाव चाहता है, सिर्फ हमीस का ही नहीं, पूरा बुलंदशहर चिकतान जो है बदलाव चाहता है। इसी को मद्देनजर रखते हुए एक बदलाव के हिसाब से यहाँ पे वोट डाल रहे हैं, और खुशी खुशी से वोट डाल रहे हैं, बहुत ही अमन तरीके से वोट डाल रहे हैं अपनी अपनी जगह पे। यही पैगाम है मेरा एज ए काउंसलर, एज ए नुमाइंदा पूरे शहर चितान ब्लॉक से, खासकर मैंने कॉन्स्टिट्यूंसी के लोगों से, खासकर इस पुलिस स्टेशन के लोगों से मेरी ये गुजारिश है, जमहूरियत में है तो वोट अपना मर्जी है, किसी को कोई भी कुछ नहीं कर सकता, अपने वोट का मालिक खुद है। लेकिन माहौल के हिसाब से, चेंज के हिसाब से, जो लोग चाहता है, जो जवान चाहता है, बड़े बूढ़े बड़े सब चाहता है, उसी के हिसाब से जो एक बदलाव चाहता है, उसी के हिसाब से मेरा अपील है लोगों से कि आप लोग एक नया जनरेशन को पार्लियामेंट भेजें, ताकि ये वहाँ पर जाके हमारे ना सिर्फ करगिल का, बल्कि पूरे लद्दाख का जो है वो ज़ोर शोर से हमारा जो भी डिमांड हो ओवरऑल डिस्ट्रिक्ट के लेवल पर। ये छोटा मोटा इंडिविजुअल मसला कोई चीज़ नहीं है, हमें ओवरऑल डेवलपमेंट चाहिए लद्दाख के ऊपर, करगिल के ऊपर, शिखर चिकतान के ऊपर, ओवरऑल। तो इसी के लिए हम एक नया चेहरा देखना चाहते हैं, और उसी को हम इंशाल्लाह वोट करने जा रहे हैं।